आपका सवाल है, सबसे ज़्यादा बारिश कौन से राज्य में होती है? आपके ऑप्शन है ए मेघालय, बी गुजरात, सी केरल, डी बिहार। ऐसे ही न्यू वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो 3 लोगों को शेयर ज़रूर करें।